दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है। जब आपने नया फ़ोन ख़रीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में। और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है, इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक हमारी वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देखते रहिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन के स्पीकर के आवाज़ को 100 गुना इंक्रीज कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल सिर्फ सेटिंग की मदद से। आपको करना क्या है दोस्तों, आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड, हम यहाँ पे अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे अपने फ़ोन के सेटिंग को जब ओपन करेंगे, उसके बाद यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। साउंड एंड वाइब्रेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम का ऑप्शन है। ये आपके फ़ोन के अंदर यह स्पीकर का आवाज़ कम हो जाता है, आप यहाँ से कम या बेसी कर सकते हैं अपने हिसाब से। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों एक सेटिंग है वॉल्यूम बटन का, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वॉल्यूम बटन पे यहाँ मीडिया वॉल्यूम पे कर देना है। अगर रिंगटोन वॉल्यूम पे होगा तो आपको यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम पे कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पहला सेटिंग कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बैक जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग के अंदर आना है। जब एडिशनल सेटिंग के अंदर आएंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा जिसका नाम होता है एक्सेसिबिलिटी। इसमें आना है। एक्सेसिबिलिटी के अंदर आएंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है मोनो ऑडियो। ये सेटिंग आपके फोन के अंदर बंद होता है, इस सेटिंग को ऑन कर देना है। मोनो ऑडियो वाला सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपकी फोन की आवाज़ है ना, वो 100% बढ़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये दूसरे नंबर का सेटिंग है। अब हम दोस्तों आपको तीसरे नंबर का सेटिंग बताएंगे। जैसे आपने फोन नया में खरीदा था, उस समय आपका फोन का आवाज़ ठीक था। जैसे जैसे पुराना होते गया आपका फोन का स्पीकर का आवाज़ है ना, वो बिल्कुल कम हो गया, ठीक है ना। तो होता क्या है दोस्तों कि नया में आपका फोन ठीक था और जैसे जैसे आप लेते गए तो आपके फोन का स्पीकर का आवाज़ कम हो गया। तो आपके स्पीकर के अंदर यहाँ पे डस्ट या कचरा घुस जाता है। तो आपको एक सुई ले लेना है। देखिए इस तरीके से आपको एक सुई ले लेना है, या अल्पिन होगा, कुछ भी होगा। आपको अपने फ़ोन के यहाँ देख रहे हैं ना स्पीकर, इसमें इस तरीके से लगाकर स्पीकर में हॉल में इस तरीके से लगा के आपको क्या करना है दोस्तों, हॉल को साफ कर देना है। इस तरीके से लगा के हॉल को साफ कर देंगे तो आपके फ़ोन के जो है ना स्पीकर में जो भी कचरा होगा वो निकल जाएगा, जिससे आपकी फ़ोन की आवाज़ काफ़ी ज़्यादा इंकरेज हो जाएगा। अगर दोस्तों ये तीनों सेटिंग से अगर आपका आवाज़ अभी भी नहीं बढ़ रहा है तो आपको प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। तो चलिए हम प्ले स्टोर पे चलते हैं। उस एप्लीकेशन का क्या नाम है, तो यहाँ पे आपको हम बता, यहाँ पे एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा, सुपर वॉल्यूम बूस्टर। इस एप्लीकेशन को अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं तो देखिए जब यहाँ पे डाउनलोड, इस पे यहाँ पे हमने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया, ओपन हो गया। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये बटन बूस्टर वाला ऑन हो जाता है। यहाँ से आप 125%, 150%, 175%, मैक्स पे आपको नहीं करना है। मैक्स पे करेंगे आपके फोन का स्पीकर का आवाज़ फट जाएगा। आप यहाँ से कोई भी गाना को प्ले करके भी देख सकते हैं दोस्तों। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग को इनेबल कर लेते हैं ना, तो आपकी फ़ोन का आवाज़ है ना, वो काफ़ी ज़्यादा इंकरेज हो जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।